everyone, this is Jivika, and today it's a very special video. You must have seen the titles down, but let me tell you, it's gonna be slime making video. Personally, I'm a very obsessed with slimes. Like, slime is my world. I don't know why, they just feel so good. They relieve your stress, and I know. So, today we are gonna try to make one. Yeah, you heard me right. We are gonna try to make one. But without any glue, any stuff brought from Boroplus and all that. So today we are gonna use some edible items and it's gonna be flour, and let's check it out then. So first of all, you need to subscribe to my channel, then like this video, share with your friends so they also get to know how it should be. And without any further ado, let's get began. Let's go. Let me show you what is required, and here is the list. So first of all, the main thing, this is very important. Without this, you can't make it. So this is some flour, and you have to take an empty bowl and some water. Yeah, it's a water, it will fall. It's water. सो आज हम बनाने वाले हैं स्लाइम. सो चलिए शुरू करते हैं. मैं इंग्लिश हिंदी भी बोल सकती हूँ. सो बिट बाय बिट तो हम धीरे धीरे पानी ऐड करेंगे. एक सेकेंड, हमें ना बाउल से एम्प्टी बोल में थोड़ी सी फ्लोर ले लेनी है, जितनी आपको लगती है. तो मैंने पूरी तो नहीं ली, लेकिन थोड़ी ले ली. एंड इतनी फ्लोर मैंने ले ली है और इतनी फ्लोर इसमें बची है. सो मैं चम्मच से ऐड करूँगी पानी. तो चलिए ऐड करते हैं. सो मैंने अभी एक अच्छा सा इसको सेट कर लिया है ऐसे स्पून से. इतना फन लगता है ना मेरे को, फॉर सम रीज़न सो सेटिस्फाइंग. तो मैंने चम्मच से पानी लिया. बिट बाय बिट हमें ऐड करना है ताकि वो ज़्यादा ना हो और ज़्यादा कम भी ना हो. कम हो गया तो चलेगा, आप बाद में ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा हो गया तो आप उससे निकाल नहीं सकते. ओके, तो धीरे धीरे आपको ऐड कर देना है. तो मैंने ये ऐड कर दिया है. और मैं आपको प्रेफर करूँगी कि आप है ना चम्मच के इधर से मिक्स करें, फ्रॉम दिस एज, क्योंकि फिर वो थोड़ा ज़्यादा मैसी हो जाएगा एंड इट विल स्टिक. तो फिर अभी लेट्स मिक्स इट. सो अभी ये होगा मेन. ओह वाओ, दैट लुक्स सो सैटिस्फाइंग. हमें धीरे धीरे मिक्स करना है. वो मेरे स्पून को स्टिक हो रहा है. अगर आप हाथ से करना चाहोगे टू फील इट, टू अंडरस्टैंड कि वो कितना हो गया, तो यू कैन डू इट विथ हैंड्स. लेकिन मेरे को वो थोड़ा नहीं अच्छा लगेगा, तो मैं स्पून से ही कर रही हूँ. तो आप जैसे प्रेफर करेंगे वैसे आप कर सकते हो. तो यहाँ पे मैं जाऊँगी. मैं थोड़ा और पानी ऐड कर लेती हूँ. अभी मैंने स्पून को इधर ऐसे पकड़ लिया, तो मैं थोड़ा इधर ऐसे ही ऐड कर दूँगी. और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दो. नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना ताकि मेरा जब भी अच्छा और नया सा वीडियो आ जाए तब आपको जल्दी से मिल जाए. मेरा पहले भी एक चैनल था, मैं वहाँ पे कोई शॉर्ट्स या कुछ नहीं डालती थी. आई वॉज जस्ट पोस्टिंग लॉन्ग फॉर्म वीडियोज़. लेकिन फिर मुझे फॉर सम रीज़न मुझे वो बंद करना पड़ा. तो दिस इज़ हाउ इट्स सपोज टू बी. तो मेरा हो गया है, यस, इट्स ऑलमोस्ट डन. और आप ट्राई करें कि आप ये ज़्यादा वेस्ट ना करें या फिर ज़्यादा क्वांटिटी में ना लें, क्योंकि दिस इज़ अ फूड आइटम, राइट. दिस इज़ एडिबल, सो यू डोंट वेस्ट इट. जस्ट फन के लिए कभी कभी बना सकते हो. ये नॉट एवरी टाइम कि स्लाइम बनाना है और इसी से बनाना है, बिकॉज इट घर का फूड आइटम है. सो डोंट. फाइनली लेट मी टेक इट इन हैंड्स. तो मैं हैंड्स मेरे थोड़े पहुँच रहे
एंड फाइनली लेट्स टेक इट इन हैंड्स। मेरा शायद थोड़ा ज़्यादा पानी हो गया है और इसलिए मुझे पता था, इसलिए मैंने थोड़ी सी फ्लावर यहाँ पे बचा के रख दी। मैं थोड़ा स्प्रिंकल कर लूँगी और आई थिंक दैट्स इनफ। ठीक है, हाँ। और अगर आपने मेरे शॉर्ट्स के वीडियोस नहीं देखे तो वो भी जल्दी से देख लो। सी इट। सो ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, स्टिल नॉट व्हाट आई वांट। तो हम थोड़ा और ऐड करेंगे, आई मीन स्प्रिंकल करेंगे। आप मेरे जैसा बिल्कुल मत होने देना, बहुत धीमे धीमे से पानी डालो ताकि आपको ये ना करना पड़े। सो मेरे को इसका कोई आइडिया नहीं था, सो आई एम अ बिगिनर नॉट अ प्रो। और मैं, अगर आपको ऐसी स्लाइम की वीडियोस अच्छी लगती है और जो भी स्लाइम लवर्स है वो जल्दी से कमेंट करते हो। अगर मेरे कमेंट्स डिसेबल्ड होंगे, मतलब एबल्ड हो गए, तो मैं आपको ग्लू वाला भी बताऊंगी इफ़ यू डोंट वांट टू वेस्ट द फूड आइटम। ये हो क्यों नहीं रहा है, आई एम स्कैर्ड। पेशेंस, पेशेंस, सब्र का फल मीठा होता है।